10 जनवरी 2026। 8 जनवरी को पहली बार मिक्सर से मटेरियल डालने के बाद आज चटक धूप के बीच क्योंकि थोड़ा मिक्सर को उतना नज़दीक जाने में दिक्कत हो रही, इसलिए आर्टिफिशियल आम के सहारे मटेरियल डाला जाता है। आज कल चीज़ें डलाई हुई थी, उसको बराबर कर लिया गया है। ऊपर हमारी साधना कुटिया